भी थोड़ा सा मोबिलाइज कर लेते हैं, रिलैक्स कर लेते हैं मसल्स को। ये पेन है, ये वाला पेन है ना? थोड़ा सा डीकम्प्रेस कर लेते हैं स्पाइन। रिलैक्स छोटी बॉडी को। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, गुड। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ओके। Breathe in, breathe out. Use the crack. Breathe in, breathe out. Okay. पेन नेक में आपको ये C3, C4 एंड C6, C7 ये दोनों में, ठीक है। इसको एडजस्ट करो, बॉडी को रिलैक्स रखिए बिल्कुल। यस, यूज छोड़िए नेक को बिल्कुल, नहीं करना आपको। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, रिलैक्स। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। फ्रैक्चर हुआ था कभी मेरे? नहीं। गुड। और जस्ट आस्क, breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. बॉडी को स्ट्रेच कीजिए। यस, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। यूज़ कीजिए, आप यूज़ कीजिए। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। ठीक है, इसको यहाँ रखिए, बॉडी को रिलैक्स छोड़िए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए। ओके, सांस लीजिए, सांस छोड़िए। ओके, ये वाला दीजिए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए। ओके, सांस। बॉडी का वेट होता है ना, फ्रंट का वेट भी पुल करता है आपको। यस, खोलिए इसको, हाथ को। यस, नेक को थोड़ा सा रिलैक्स छोड़िए, रिलैक्स छोड़िए। मेरे हैंड्स को लॉक कीजिए, पीछे हाथ ला के, और मेरे हैंड्स के ऊपर एल्बो को आगे की तरफ बेंड कीजिए। ओके, बॉडी को रिलैक्स रखना है, ब्रीद इन करना है, ब्रीद आउट, बॉडी को पीछे लीन करना है। छोड़िए, छोड़िए। ओके, डन डन, आई गॉट इट। और हाँ, ये मेरे पैर ना नीचे मुझे फील हो रहा है कि वो शिवर कर रहा है। हाँ, वो वीक है ना, मैंने उनको रिलैक्स किया। ये देखिए, ये राउंड शोल्डर्स जा चुके हैं बिकॉज ऑफ फ्रंट का वेट। इसको थोड़ा कीजिए, यहाँ लगे, ठीक है। बॉडी को रिलैक्स छोड़िए, छोड़िए बिल्कुल बॉडी को, छोड़ दीजिए। यस, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। खुद को खुद से हट कीजिए, यूज छोड़िए बॉडी को। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। राइट है, योर होमवर्क विल स्टार्ट।
ब्रीद इन, ब्रीद आउट। ओके, बस हल्का सा क्या करना है आपको, ऊपर जाना, ऊपर स्ट्रेच करना है, ऊपर की तरफ, ये पीछे खींचना है बॉडी को, ये वाला पीछे ऐसे लाना है, और लाइए, और लाइए, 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 और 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 लाइए। ओके, रिलैक्स। हैंड दोनों दीजिए मुझे, दोनों दीजिए, दोनों दीजिए, बाहर की तरफ खींचिए, लूज छोड़िए, खींचिए बाहर की तरफ, लूज छोड़िए, खींचिए, लूज छोड़िए, खींचिए, लूज छोड़िए, आगे की तरफ खींचिए, बॉडी को आगे खींचिए, लूज छोड़िए, हे गॉड, बस रिलैक्स। यहाँ पे बहुत पेन। वॉक विद ट्विस्टिंग, सी ये बॉडी को स्ट्रेच करते हुए करो वॉक, एक बार सारी बॉडी को ट्विस्ट करते हुए, वेरी गुड। मुझे कुछ कुछ लग रहा है, कुछ हटा है बॉडी। हटाना ही है ना, बिल्कुल, उसके साथ करना क्या है हमें।